अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप और आपके बर्ड सब ठीक ठाक होंगे, सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आया हुआ हूँ सलीम चाचू की छत पे, मतलब चाचू की छत है, यहाँ पे गोला कबूतर का शौक़ होता है, तो वो सब आपको दिखाता हूँ। कुश्तियाँ वगैरह भी हो रही हैं, ईद का दूसरा दिन है, छुट्टी करी है वैसे भी शॉप की, तो मैंने सोचा आपको दिखाएँ गोला कबूतर कैसे शौक़ हो रहा है। बहुत पहले मैंने एक वीडियो बना के डाली थी, उस टाइम तो बहुत ही कम कबूतर थे। अब माशाल्लाह से कबूतर भी बढ़ गए हैं और नए कबूतर भी आए हैं और कुश्तियाँ भी हो रही हैं। बस थोड़ी बहुत हो रही हैं क्योंकि झाड़ी का सीज़न है, कबूतरों के इतने पर तो है नहीं, लेकिन फिर भी अच्छे फासले पे जा रहे हैं और शौक़ करके आ रहे हैं, लड़ भी रहे हैं। वो आपको दिखाते हैं, उड़ गए हैं कबूतर, तो कैमरा बैक करके आपको फिर दिखाता हूँ। जैसे कि आपको दिखाता हूँ कि ये कभी जा रहे हैं कबूतर, एक और भी टोली आई हुई है माशाल्लाह से, वो थोड़ी बड़ी है, देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत बड़ा पल्ला है। और ये जो थोड़े से दिख रहे हैं आपको कबूतर तकरीबन 12-15-20 के करीब हैं ये, और वो माशाल्लाह से जो दूसरा पल्ला है वो तकरीबन भी 70-80 का लग ही रहा है। तो अभी देखते हैं, अभी लगे तो नहीं है फ़िलहाल कबूतर, बस आसा पासा करके आए हैं। तो आपको दिखाता हूँ, अगर एक हवा भी उसके साथ लड़ गया, शौक हो गया थोड़ा सा, तो दिखाते हैं कुछ कबूतर चढ़ के आता है या नहीं आता, जो भी है कंटिन्यू करा हुआ है मैंने आपके साथ। देख सकते हैं माशाल्लाह से कबूतर की परवाज़ ऑफ सीज़न में भी इतनी अच्छी मतलब दिखा रहे हैं। मिस ही हैं इसके अंदर फ़िलहाल कबूतर, जंगले वगैरह भी हैं, सबस पर है, और नफ्ते बिल के तो बहुत ही कम है, लेकिन लाल बंद हो जाएँ, जंगले हो जाएँ। एक घाघरा भी घूम रहा है इसके अंदर माशाल्लाह से, बहुत ही अच्छे कबूतर हैं। अभी फिर उड़ाएंगे जब वहाँ पे मतलब सामने की तरफ पे जैसे कबूतर उठेंगे, फिर उसके बाद फिर दोबारा उड़ाएंगे। देखते हैं क्या होता है अगले पल्ले में। तो आपको बात भी करवाता हूँ चाचू अपने। चाचू कैसे चल रहे हैं कबूतर? माशाल्लाह अभी तो नए कबूतर अभी चालू किए हैं। अच्छा, इन्हीं के अंदर? इसी के अंदर में अच्छा, एक वो जंगला घूम रहा है, एक ये गुलाबी है, एक कटोरी मादा है। अच्छा, और वो लगता है काली दुमका, वो जला हुआ लालपन है, जला हुआ लालपन, और एक वो गुलाबी खैरा कबूतर है। ये गुलाबी 6-5 कबूतर नए छोड़े हैं क्योंकि इंशाल्लाह चालू किए हैं, और दिखाते हैं आपको शौकी अपना इंशाल्लाह। मेरा भी चैनल है सलीम बाजी के नाम से, आपको उन पर मिलेगी इनकी वीडियो, और खेल पानी की वीडियो भी है बाजी। अच्छा, मेरे साथ रहना, वो तो मैं लिंक डाल दूँगा अपने चैनल पे। अभी इंशाल्लाह आगे वाली पार्टी उठाएगी और कुश्ती करा के दिखाएंगे। चलें, और ये जो मज़ीद पिंजरे में जो बिठाए हुए हैं और भी नए बैठे हुए हैं, अभी फ़िलहाल तावे वगैरह दे रहे हैं इनको या? अच्छा, इसमें ये छोड़ा हुआ है नफ्ता, काला नफ्ता हो गया। एक वो घाघरा भी है, वो बबरा लड़ता हुआ है, तो उसके थोड़ा बाजू का मसला हो गया। अच्छा, ये जो काला बबरा है, और वो पिलका ऊपर बैठा हुआ है, वो भी लड़ता हुआ है, वो परों की वजह से कम है, जिसकी वजह से उसको बंद किया हुआ मैंने, उसको नहीं उड़ा रहा हूँ। उसके नीचे वो वाइट वाला है, वो भी नया है, और वो काशनी पिलकन मादी है, वो भी नई है, वो भी अभी सेट हुई भी, 1-2 हाथ लड़ाया है, उसके बाद रोका हुआ थोड़ा कमज़ोरी की वजह से, क्योंकि गर्मी भी तो बहुत ज़्यादा पड़ी है, इसकी वजह से रोका हुआ, कमज़ोरी की वजह से। अच्छा, लड़ता हुआ है माशाल्लाह से, ये भी अच्छे खासे लग रहे हैं कबूतर, 12-15 तो लग ही रहे हैं। ये भी है माशाल्लाह सेट होएंगे, अभी चालू करते हैं, खाएंगे आगे। जैसे वो आगे मतलब अभी उड़ाएगा, फिर उसके साथ शौक करेंगे। इसमें ही मतलब ये है कि मैं काफ़ी टाइम बाद आ रहा हूँ, पहले तो 10-12 के करीब कबूतर थे, अभी तो माशाल्लाह 15 से क्रॉस करे हुए कबूतरों ने, माशाल्लाह से ज़्यादा हैं। अभी जब वो उड़ाएगा सामने तो उसके बाद फिर देखते हैं इंशाल्लाह। अभी उड़ा दिए कबूतर, तो अब देखते हैं। माशाल्लाह से अच्छी परवाज़ दे रहे हैं कबूतर, जैसे कि मैंने आपको बताया ऑफ सीज़न में भी। अब ये चांस है, आसा पासा हुआ है, बस ये कि बराबर से थोड़ा सा मिल जाएंगे तो मज़ीद और अच्छे से कुश्ती हो जाएगी।
बस ये तकरीबन लग ही गए कबूतर। उसके दो टोली के दो हिस्से हो गए, काफ़ी हद तक जो है कबूतर थोड़े फट चुके हैं, लेकिन आ रहे हैं। अब देखते हैं कोई चढ़ के आया है तो। ऐसा लग तो नहीं रहा फ़िलहाल कोई भी चढ़ के आया हो। वैसे एक दो जो पीछे आ रहे हैं वो मतलब वहाँ रुक गए थे, जो आ गए। अभी फिर से उड़ाएँ कबूतर। डायरेक्शन भी मैंने चेंज करा, पहले मैं उस साइड पे खड़ा हुआ था, तो अब मैं यहाँ पे आया हूँ ताकि यहाँ से और मतलब आपको क्लियर दिखा सकूँ यहाँ से। तो हम जिस छत पे खड़े हैं वो सिंगल स्टोरी है और ये डबल स्टोरी के घर हैं, तो जिसकी वजह से इतना क्लियर व्यू नहीं हुआ, लेकिन कबूतर आ चुके हैं वहाँ से उड़ के। तो इंशाल्लाह अभी फिर चांस है, कबूतर बढ़ चुके हैं उसी की तरफ। अगर ये है कि पीछे से आसा उठाया कबूतर तो फिर चांस ये बिठा दिए इसने कबूतर, और हमारे कबूतर जो हैं ऊपर से होते हुए आ रहे हैं। अगर उसका मूड होता लड़वाने का तो फिर चांस था कि वो थोड़ा सा एक मतलब ज़्यादा उसने हवा नहीं, दो हवाई घुमाई होगी छत पे और फिर उसने उतार लिया। हालांकि आप देख सकते हैं कबूतर हमारे काफ़ी हद तक गए हैं उसकी साइड पे, उसके मतलब छत से भी नहीं हिले इतने ख़ास। अगर उसके थोड़ा और आगे बढ़ते तो मज़ीद अच्छा हो जाता, फिर कुश्ती हो जाती, लेकिन खैर कोई इशू नहीं है। बड़ी छत है माशाल्लाह से। अभी फिर से उसने उठाया कबूतर, फिर हम भेज रहे हैं। देखते हैं इस हवा में क्या होता है। अगर वो उड़ा के रखेगा तो फिर चांस है लगने का। अभी कबूतर ऊँचे होके फिर जो है उस मूड बना रहे हैं जाने का। बस ये थोड़ा कैमरा रिज़ल्ट थोड़ा इतना खास नहीं है, इसकी वजह से थोड़ी पंचायत है, वरना तो अब जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। आसा पासा हो चुका है कबूतर, ये सिर्फ आसा पासा ही है, बराबर से लगे नहीं। एक कबूतर का चांस लग रहा है जो उठाया वो उन्होंने, तो देखते हैं। कबूतर और इस तरफ चले गए, उल्टे हाथ की तरफ इस तरफ चले गए, उस तरफ गया नहीं। तो हालांकि वो उसने उठा के रखे हैं अपने कबूतर, और फिर हमारी भी कोशिश है कि जाएं उस तरफ। ये देख सकते हैं आप, बस उसने अभी बिठा दिए कबूतर। अब अपने कबूतर जो हैं अभी वापसी आ रहे हैं। कबूतर फ़िलहाल कोई नहीं आया चढ़ के। ये अभी कबूतर निकाल रहे हैं जिनको तावे देने, और शाम का टाइम भी हो रहा है, जैसे कि यही होता है कि नए कबूतरों को शाम के टाइम में थोड़े तावे वगैरह दिए जाते हैं। तो जो पिलका भी आ गया है, घाघरा भी, और एक सफ़ेद कबूतर नफ्ता भी भेजा है, एक और भी निकाल दिया सफ़ेद कबूतर। देख सकते हैं ये जो सफ़ेद वाला नफ्ता, इसके कुछ ज़्यादा ही जल्दी थी उड़ने की। ट्रेनिंग का टाइम ही मेन जो है वो शाम में ही होता है, लास्ट में। अभी इनको तावे देंगे, वो भी सब आपको दिखाते हैं। कासनी मादी भी निकाल दी है। कासनी मादी तो खैर कुछ बता भी रहे हैं कि वो लड़ती है कबूतरी है पहले भी। अभी इनको तावे वगैरह देंगे ताकि ये तो आप छत को पक्का करें, और मज़ीद तावे मेन होते हैं। ये देखें इस रुख में गए कबूतर,
एक कबूतर थोड़ा ऊंचा हो गया। ये भी अच्छा हो जाता है कि चलो कुछ कबूतर जो सुबह से उड़ रहे हैं, मतलब काफ़ी टाइम से उड़ रहे हैं, वो बैठे रहते हैं, और नए को तलब ज़्यादा होती है इसलिए वो चले आते हैं उड़ने में। ये थोड़ा अलग मुझे जो है कबूतर पट्टी वालों में लग रहा है, काबली लग रहा है, या फिर परवाज़ ही पकड़ नहीं रहा बराबर से। कबूतर तो पूरा यंग है, तो ये क्या आहिस्ता आहिस्ता सेट होगा इनमें। देख सकते हैं माशाल्लाह से थोड़ी छत पे और मज़ीद रौनक हो गई है, कबूतर ज़्यादा हो गए। तो बस इस तरह से तावे देंगे नए कबूतरों को।